सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द वीडियो। सो टुडे वी हैव पल्सर F250। तो जैसे कि आप देख रहे हो क्या ही सेक्सी लग रही है। अभी इस भाई ने 3 महीने हुए इस बाइक को खरीदे हुए। तो आवा मैं आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। इसका एग्जॉस्ट साउंड काफ़ी ही बेटर है बाकी बाइकों से। इस प्राइस पे ऐसा साउंड नामुमकिन समझो कम। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलो मैं आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। तो आओ। इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। तो देखिए ऐसे इसका कंसोल ये है। अभी हमारी बाइक फर्स्ट गियर में है। इससे पहले हम न्यूट्रल करते हैं। न्यूट्रल हो चुकी है तो गाइस हम अपनी बाइक स्टार्ट करते हैं। गाइस काफ़ी लाउड साउंड दे रही है ये बाइक। देखिए भाई ने क्या ही सेक्सी रैपिंग करा रखी है इसकी आइस पे। जो इसकी आइस है काफ़ी ही सेक्सी लग रही है। मैंने रेड करा रखी है। तो गाइस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सी यू।